वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम महरज है और ये मेरा पहला टाइपिंग का टेस्ट है। बेटा, एक सवाल भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बताएं कि कीबोर्ड किसने इन्वेंट किया है? जी क्रिस्टोफर लैथम शोलेस। क्रिस्टोफर लैथम शोलेस ने। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें आप। 72। वेरी गुड बेटा, शाबाश।